नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हेल्दी इंडियन किचन में। अगर आप सर्दी, खांसी, जुखाम और बुखार से परेशान हैं तो आज हम आपको बता रहे हैं एक ऐसा नुस्खा जिसके इस्तेमाल से आप जो है इन सारी बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। पहली खुराक से ही आपको आराम हो जाएगा। बहुत ही ज़्यादा आयुर्वेदिक और बहुत ही बढ़िया नुस्खा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आपको बताते हैं कि इस घरेलू नुस्खे को आपने कैसे बनाना है। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले आपने लेने हैं लगभग 7 से 8 बादाम, जिन्हें आपने भून लेना है, यानी कि हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेना है। इस तरीके से मैंने यहाँ पर लोहे की कढ़ाई में कर रही हूँ। आप किसी तवे पर भी कर सकते हैं, किसी छोटे पैन में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर बादाम आपने लेने हैं, ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेंगे। आप सभी जानते हैं कि बादाम जो है काफ़ी ज़्यादा हाई प्रोटीन होता है। अगर शरीर में आपकी बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो गई है, सर्दी, खांसी, जुकाम की दिक्कत अगर आपको है, तो उसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करते हैं। इसी के साथ आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। तो जैसे ही इनका हल्का सा कलर चेंज हो जाए ना, तो उसके बाद आप इन्हें बाहर निकाल लें। अब इस कढ़ाई में हमने डाला है 1 बड़ा चम्मच गाय का घी। अगर आपके पास गाय का घी ना हो तो आप भैंस के घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। गाय का घी आपको ज़्यादा फ़ायदा करता है, तो अगर हो तो आप इसे ही यूज़ कीजिएगा। अब इसमें डालेंगे आप 2 चम्मच, 2 नॉर्मल टेबल स्पून आपने डालना है यहाँ पर बेसन। मोटा या पतला किसी भी तरह के बेसन का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। ये जो नुस्खा है ना, ये आपके बेहद काम आएगा, आपको बहुत फ़ायदा करेगा। तो ये देखिए, इसे जो है आपने बिल्कुल धीमी आंच पर अच्छे से भून लेना है बेसन को, जब तक इसका जो कलर है ना वो हल्का सा चेंज ना हो जाए, या हल्का सा सुनहरा ना हो जाए। ये नुस्खा जब आप लेंगे, ये नुस्खा आपको लेना है रात को, इस बात का ध्यान रखें। और जब आप इसे लेंगे तो आपको पहली खुराक में, यानी कि पहली डोज से ही आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। और लगातार अगर 3 दिन तक आप इसे ले लेते हैं तो आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाती है। तो ये देख सकते हैं आप कि इसका कलर जो है वो चेंज हो गया है। तो अब यहाँ पर आपने क्या करना है कि लगभग 250 ml मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ, क्योंकि मैं 2 लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने 2 चम्मच बेसन लिया है और मैं 250 ml पानी डाल रही हूँ। अगर आपको एक के लिए बनाना है तो आप 100 से 150 ml तक पानी ले सकते हैं, और 1 चम्मच आपने बेसन लेना है। और जो घी मैंने लिया है उसकी मात्रा भी आप थोड़ी कम कर सकते हैं। आप धीरे धीरे करके आपने इसमें लगभग 1.5 गिलास ही मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ, लगभग 250 ml के आसपास। तो आपने अच्छे से मिक्स कर देना है पानी को, और उसके बाद आपने इसमें डालने हैं कुछ और चीज़ें जो कि आपके कफ को निकालने का काम करेंगी और आपको खांसी में बेहद आराम देंगी। तो सबसे पहली चीज़ जो हम यहाँ पर इसमें मिक्स करेंगे वो है 1/4 चम्मच आप डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। अगर आपके पास पाउडर ना हो तो फ्रेश काली मिर्च को कूट कर भी आप इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद जो दूसरी चीज़ आप डालेंगे वो है सौंठ का पाउडर, यानी कि सूखा अदरक का पाउडर। और ये जो है आपने डालना है लगभग आधा चम्मच। छोटा जो चम्मच घर में हम इस्तेमाल करते हैं खाना खाने के लिए, वही चम्मच से मैं नाप रही हूँ। इसके बाद स्वाद अनुसार थोड़ा सा गुड़ डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद आपने इसमें डालना है यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर। 1/4 चम्मच के आसपास आपने यहाँ पर हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करना है। ये सारी चीज़ें जो भी मैं इसमें डाल रही हूँ आपको बहुत फ़ायदा करेंगी। काली मिर्च आपकी खांसी के लिए बहुत अच्छी होती है, कफ को निकालेगी। इसी के साथ जो सौंठ है वो आपके बुखार के लिए बहुत अच्छी है, हड्डियों के दर्द के लिए बहुत अच्छी है। इसी के साथ जो मैंने यहाँ पर गुड़ डाला है ना, गुड़ जब आप इस तरीके से यूज़ करेंगे जैसे मैं आपको बता रही हूँ, तो गुड़ आपको खांसी में भी आराम देता है, आपके शरीर की इम्यूनिटी भी बढ़ाता है, बुखार के लिए भी बहुत अच्छा होता है, और जुकाम के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो इन सारी चीज़ों को डालने के बाद आपने क्या करना है, इसे थोड़ी सी देर पका लेना है। ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस लगभग 4 से 5 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर आपने इसको पका लेना है। जो हल्दी हमने इसमें डाली है, आप सभी जानते हैं कि वो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, तो हल्दी भी आप इसमें ज़रूर ऐड करें। क्वांटिटी आप जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं 2 लोगों के लिए बना रही हूँ, मैंने उसके हिसाब से डाला है। अगर आप एक के लिए बनाते हैं तो क्वांटिटी को आधा कर सकते हैं, और इसे बराबर चलाते हुए पका लीजिए। तो ये देखिए, मैंने इसे पका लिया है। इससे ज़्यादा थिक आपने इसको नहीं करना है बिल्कुल भी। ये आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी बस इस तरीके का होना चाहिए ये। इसके बाद आप क्या करें, गैस को बंद कर दें और इसे एक कप में निकाल लीजिए। तो ये देखिए, मैं इसे कप में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। ये बड़ा कप है, तो यहाँ पर मैं इसे, हम लोग 2 लोगों के लिए बनाया मैंने, तो आधा आधा यूज़ करेंगे। आप भी इसी तरीके से कीजिएगा। अगर आप 2 लोगों के लिए बना रहे हैं तो लगभग 250 ml पानी डालिएगा। अगर आप जो है अपने लिए बनाते हैं तो 100 ml डालिएगा और 1 ही चम्मच बेसन डालिएगा।
अब आपने क्या करना है, रोज़ाना जब भी आपको ये दिक्कत हो सर्दी खांसी जुकाम की, तो रात के समय में आपने इसको लेना है। पहले जो हमने बादाम भून कर रखे हैं वो बादाम खा लीजिए धीरे धीरे करके, उसके बाद ऊपर से सिप सिप करके गरम गरम ये पी लीजिए और पीकर सो जाइए। आपको इतना ज़्यादा आराम मिलेगा कि पहली बार में ही आपको सर्दी खांसी जुकाम बदन दर्द में इतना आराम मिलेगा कि आप सोचेंगे कि जैसे बिल्कुल जादू हो गया, क्योंकि बहुत आराम देता है ये। गले में भी आराम देता है और शरीर के दर्द में बुखार में भी बहुत आराम देता है। तो आप इसको इस्तेमाल कीजिएगा। अगर आप इसे इस्तेमाल करते हैं तो अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि कौन कौन इसको ले सकता है। इसको डायबिटिक पेशेंट भी ले सकते हैं अगर उनको ऐसी कोई दिक्कत हो रही है तो। और इसी के साथ साथ अगर जो है छोटे बच्चे हैं आपके घर में, उन्हें देना चाहते हैं तो 5 साल से ऊपर के जो बच्चे हैं उनको आप दे सकते हैं, लेकिन बहुत कम मात्रा में, यानी कि मान लीजिए 6 से 7 चम्मच तक दे सकते हैं अगर 5 साल से ऊपर के बच्चे हैं, तो उससे ज़्यादा मात्रा में नहीं देना है। अगर आप बड़े हैं तो आप इसे ले सकते हैं आधा कप, यानी कि जो ये मैंने बड़ा कप लिया है इसका आधा, अगर मान के चले तो 100 ml तक आप ले सकते हैं। इससे ज़्यादा क्वांटिटी में एक बार में नहीं लेना है और रात को ही लेना है, सुबह के समय में नहीं लेना है, इस बात का भी ध्यान रखें। और लगातार 3 दिन तक अगर आप लेंगे तो आपको बेहद फ़ायदे मिलेंगे। वीडियो अगर आपको अपने काम की लगी है, पसंद आई है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई रेमेडी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, हंसते मुस्कुराते रहें। स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय बाय।